सबकी वीडियो बनाओ। खिसा का मौसम आ गया। अच्छी से बंद करता है तुम लोग। बेबी शार्क बीच में तो नहीं आओ तुम। ऐसा लग रहा है कि मछलियाँ खा रहा है। बारिश से बबल मैं ऐसे कर रही हूँ। मम्मी जाके एंजॉय करना शुरू कर रही थी। ओए बारिश तेज हो गई। मैं पजामा ऊपर डाला और इसलिए गीला नहीं हो गया। वो देखो छोटी बच्चे कैसे नहा रहे हैं। ये बाहर कैसे लेके आए अंदर कैसे। अली इनका खाना पता है कहाँ पर है? चारा चारा इनका पता है कहाँ पर है? सीढ़ी के नीचे। हाँ थोड़ा सा लिया। ओए बारिश नहीं हो रही। अब मजा आ रहा है बारिश में। गंदा यहाँ पे अब रख देती हूँ, वो अब बाहर आ रही है। अरे मोबाइल पे ऐसे पकड़ो। अब आप पकड़ के रखो। ये पकड़ लो। पीछे जाना नहीं है। अब आप पकड़ के रखो। खाना डालने जाओ उधर बीच में डाल कर आ जाना भाई। डाल दे यार। दूसरे इसमें भी तो था ना। दूसरे बोरे में भी तो था ना। दूसरे बड़े बोरे वाला लिया। छोटे बोरे वाला लिया ना। छोटे बोरे वाला डाल दे। ये डाल दे। अब छोटे बोरे वाला लिया। छोटे बोरे वाला। थोड़ा ज्यादा लेकर आ। ज्यादा करके। अब मजा आ रहा है ना। पहले हल्के हल्के उड़ते हैं। आप डांस नहीं करो। डर जाती हैं आपको देख कर। विशाख आपके पास छाता पर है ना? लेकर आओ। भागम भाग। ले जाओ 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 जाओ। मेरा मोबाइल गीला हो रहा है।
गली कपड़े हैं ना सूखे हुए? हाँ बस सही है। ऐसे ही तो अभी गीला हो जाए फिर सूखे हुए कपड़े भी नहीं हो तेरे पास। दरवाजा तो बंद कर आती, दरवाजा बंद कर दो। पोल से दूर रहो, पोल है ये। करंट होता है इसमें।